ਭੱਜੀਆਂ ਕਿੱਦਾਂ ਭੱਜੀਆਂ ਹੁਣ ਆ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿੱਦਾਂ ਭੱਜੀਆਂ ਕੈਮਰਾ ਦੇਖ ਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੱਥੇ ਦੇਹ ਵਪਾਰ ਵਾਸਤੇ ਖੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕੀ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਇੱਧਰ ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਛਾ ਇੱਥੇ ਦਵਾਈ ਲੈ ਲਈ ਘੁੰਮ ਰਹੇ ਹੋ ਇੱਥੇ ਕਿਹੜਾ ਡਾਕਟਰ ਘੁੰਮ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਹੁਣ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਆਏ ਤੁਸੀਂ ਵੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਆ ਦੇ ਹੱਲੇ ਵੀ ਬੈਠ ਕੇ ਭੱਜੀਆਂ ਨਾ ਦੇਖ ਭੱਜੀਆਂ ਫਟਾਫਟ ਤੁਸੀਂ ਕੈਮਰਾ ਦੇਖ ਕੇ ਲੁੱਕ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਹੋ अच्छा तो इतने कैमरा देख के लुक के बह गए हो देखो लुक दिया फिर दिया तुम देख सकते हो कि भज रही है कैमरा देख के कितनी वेट कर रहे हो इतने लेडीज गलत खड़ी हैं चौंक दे विच आके अच्छा तो देख के भजे क्यों सी पहले कब थोड़ी देर पहले मैं तो अभी आई हूं उधर नाल ही सौदा तय होता तो होटल च नाल चले जाते हो तुम पहले भजे नहीं सारे ग्रुप नाल नहीं मैं नहीं आई उधर मैं जा रही हूं ऐसी मार का अच्छा इधर की काम है तुम मेरे को काम है 9 बजे से लेकर रात 8:30 बजे तक ये यहीं रहते हैं क्या काम करते हो सामान लेने आई हूं शाम नु इत्थे मुंडे नशे पत्ते करते रहे कई बार कंप्लेंट भी कर चुके हैं लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हो रही है प्रशासन भी नहीं सुनता है पुलिस भी नहीं सुनती है कई बार पुलिस कार्रवाई भी कर चुके हैं इन चीजा नु ठल पाई जाए सत श्री अकाल तुसी देख रहे हो सिटी होम न्यूज़ से मैं जसप्रीत कौर इस वेले लुधियाना शहर के भदौड़ हाउस के नेड़े खड़े हाँ जो गलियों के मार्केट जाती है इतने सारे होटल ही होटल ने इतने सरेआम देवे व्यापार किया जाता है सरेआम लोगों का कहना है कि इतने जड़े लेडीज़ ने सरेआम अपनी बोली खुद लगा ने उत्ते बैठद धंधा कर दया ने और असी परसनली भी बड़ी बार इतों की लंघे तो देख के मन बड़ा खराब हों कि अगर आम कोई घरेलू औरत भी खड़ी वेट कर रही है ना तो लोग उसनू भी गंदी नज़र नाल देखते सी आपां कोशिश की है कवरेज करन दी पर कैमरा देखते ही सारिया रफू चक्कर हो गई असी अपने वालों पूरी कोशिश की उन्होंने गिरोह नू फड़न दी बट कैमरा देखते दे ही कोई केड़ी बिल्डिंग च वड़ गया कोई केड़ी बिल्डिंग च वड़ गया असी पूरी कोशिश करते जिहड़े आस पड़ोस के लोग ने उन्होंने भी गलबात करन दी कोशिश करते हैं भज्जियां किदां भज्जियां हुण तुसीं देख सकते हो किदां भज्जियां कैमरा देख के जिहड़ियां इत्थे देह व्यापार वास्ते खड़ियां हुंदियां इत्थे अड्डा बना रखे इन्होंने वो भज्जियां किदां भज्जियां जिवें कोई चोर दे मगर पुलिस भजदी हुंदी है तुसीं देख सकते हो सारियां भज गईयां ये जिस एरिए भज रही हैं असीं कोशिश कर रहे हां मगर जाइए तो क्लॉक टावर दे नाल ए बिल्डिंग है इहदे अंदर लुकियां हो इट मीनस किते ना किते शायद इन्हां दा भी हत्थ हो सकदा है सत श्री अकाल भाजी सत श्री अकाल जी तुसीं इत्थों किन्नी कु वार लंघदे हो दिन च ਹਾਂ 3-4 ਵਾਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਲੰਘਦੇ ਆ ਕਈ ਵਾਰ ਸਾਡੇ ਟਾਈਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਦੇਖਿਆ ਅਕਸਰ ਲੇਡੀਜ਼ ਇੱਥੇ ਖੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜੈਂਟਸ ਨੂੰ ਵਾਜਾਂ ਮਾਰ ਰਹੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕਹੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕੋਈ ਸਾਥੀ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਫਿਰ ਬੰਦੇ ਸਾਡੇ ਅਸਰ ਪੈਂਦੇ ਦੁਕਾਨ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ ਇਹ ਸਰੇਆਮ ਚੱਲਦਾ ਇੱਥੇ ਸਭ ਸਭ ਚੱਲਦਾ ਜੀ ਅੱਛਾ ਤੇ ਏਰੀਆ ਦੇ ਲੋਕ ਰੋਕਦੇ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਰੋਕ ਚੁੱਕੇ ਆ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਆ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਕੀ ਕਰ ਲੈਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਮੇਨ ਹੋਟਲ ਵਾਲੇ ਉਹ ਨਾਲ ਮਿਲੇ ਹੋਏ ਆ ਅੱਛਾ ਆਸ-ਪਾਸ ਦੇ ਹੋਟਲ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਮਿਲੀ ਭਗਤ ਹੈ ਮਤਲਬ ਬਾਸ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕੈਮਰਾ ਦੇਖ ਕੇ ਲੁੱਕ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਹੋ ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕੈਮਰਾ ਦੇਖ ਕੇ ਲੁੱਕ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਹੋ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਘੰਟਾਗੜ ਚੌਂਕ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਊ ਕਲੌਥ ਮਾਰਕੀਟ ਇੱਥੇ ਨਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਗਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਅਸੀਂ ਆਪ ਖੁਦ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਸਾਰੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਬਣ ਗਈਆਂ ਸ਼ਾਪਸ ਬਣ ਗਈਆਂ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਉਦੋਂ ਆਸ਼ੂ MLA ਸੀਗੇ ਇੱਥੇ ਬੁਲਾ ਕੇ ਇੱਕ ਦੋ ਹੋਰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਲੋਕਲ ਆਪਣੇ ਕਾਉਂਸਲਰ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕਰਾਈ ਪੂਰੀ ਸਟਰੀਟ ਲਾਈਟਨਿੰਗ ਕਰਾਈ ਦਿਨ ਇੱਥੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਇੱਥੇ ਲੰਘਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਹੁਣ ਪੂਰੀ ਜਗਮਗ ਕਰਦੀ ਗਲੀ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰਾ ਕਰਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪਲਾਂਟਰਸ ਲਗਾ ਕੇ ਗਮਲੇ ਦੇ ਪਲਾਂਟਰਸ ਲਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਪਲਾਂਟੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਪਰ ਇੱਥੇ ਕੁਛ ਗਲਤ ਅਤੇ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਅਨਸਰਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਨਾਲ ਛੋਟੇ ਮੋਟੇ ਹੋਟਲ ਹੈਗੇ ਨੇ ਮਤਲਬ ਸਿਟੀ ਆਰਡਰ ਮੈਂ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬਲੇਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਇੱਥੇ ਲੇਡੀਜ਼ ਗਲਤ ਖੜਦੀਆਂ ਚੌਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਮਤਲਬ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਮੁੰਡੇ ਨਸ਼ੇ ਪੱਤੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸ਼ਰੇਆਮ ਦਾਰੂ ਦੀਆਂ ਬੋਤਲਾਂ ਸਿਗਰਟਾਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਇੱਥੇ ਚੱਲਦਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਕੁਤਵਾਲੀ ਦੇ SHO ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਦਾ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਆ ਮੈਡਮ ਅੱਜ ਆਏ ਨੇ ਪ੍ਰੈਸ ਰਿਪੋਰਟਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਅੱਜ ਕਵਰੇਜ ਕੀਤੀ ਬਹੁਤ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾਯੋਗ ਕਰਦਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਠੱਲ ਪਾਈ ਜਾਏ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਚੰਗੀਆਂ ਲੇਡੀਜ਼ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਸਟਮਰ ਆਉਂਦਾ ਲੇਡੀਜ਼ ਕਸਟਮਰ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਜੈਂਟਸ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਉਹ ਚੰਗੀਆਂ ਲੇਡੀਜ਼ ਨੂੰ ਵੀ ਲੋਕ ਗਲਤ ਨਿਗਾਹ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਆ ਜਦੋਂ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਲੰਘਣਾ ਇੱਥੋਂ ਔਖਾ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਗਸ਼ਤ ਵਧਾਈ ਜਾਏ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਅਨਸਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਠੱਲ ਪਾਈ ਜਾਏ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਹਫ਼ਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂ ਕੀ ਚੱਕਰ ਹੈ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵੀ ਕੀਤੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਵੀ ਕੀਤੀ ਪਰ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਵੀ
राइट अल्टरनेटिव नहीं लगा, दो चार दिन उरे परे होंगे, हूँ भी कैमरा देख के इधर गलियां इधर उधर भज गए लुक के शाम को फिर यही इतने यही उ हाल है। बस प्लीज़ इन्हों देख के किसी ना किसी तरीके इस चीज़ को कंट्रोल किया जावे ता जो चंगे समाज में इतने लेडीज़ में इतों सारा कोई लंघन इतने कोई प्रॉब्लम ना आए। प्लीज़ बीइंग ए लेडी मैं यही कहना चाहूँगी कि शाम के टाइम असी खुद कवरेज नहीं कर पा रहे सी क्योंकि असी कई बार लंघे असी देखिया अपनी अखी कि सरेआम सौदा प्रस्ती चल रही है उत्थे बिल्कुल सरेआम चल रही है जी ओपन है इतने हर एक बंदे इतने हर एक बंदे सवेरे इतने 11-12 बजे तो शुरू हो जाता है गली इतने बैक साइड से इतने तिने गलियां छोटे छोटे होटल ने उत्थे नाल ही सौदा तय होंदा तो होटल च नाल चले जांदे हो। हाँ प्लीज़ इन जाके ना मैं सारियां कॉरपोरेशन वालों भी इतने SHO कोतवाली भी होर भी जेडे अपने अफसर सवान ने उन्होंने बेनती करता भी इस चीज़ का कोई ना कोई परमानेंट सोल्यूशन कढ़िया जाए। धन्यवाद। हाँ जी देखो जी सबसे पहली बात कि घंटा घर जो अपना है लुधियाने का मैनचेस्टर माना जाता है, बहुत बड़ा महानगर है, पंजाब का सबसे तगड़ा मार्केट है। इस मार्केट के अंदर दिन दहाड़े बेपार का अड्डा चल रहा है। कितनी बारी हम लोग थाना कोतवाली SHO साहब को बता चुके हैं पर सुनवाई कोई नहीं होती है। की नाम है SHO? SHO जड़े नए आए ने गुरचरण उनके लिए मैं बोल के आया। अच्छा। देखो जी देह व्यापार के धंधे में जब आप आए आपने बहुत बढ़िया कवरेज किए, फरार हो गए आधे घंटे बाद फिर आ जाएंगे। व्यापारी लोग बहुत ज़्यादा दुखी हैं क्योंकि जब माँ बहनें यहाँ से गुजरती हैं ना तो जो गलत आंसर हैं जो गलत लोग हैं उनके ऊपर भी वो सोचते हैं ये भी लोग गलत हैं। देखो जी मेरा बस एक ही रिक्वेस्ट है कि यहाँ से अपना पंजाब का सबसे बड़ा घंटाघर एरिया है, इस एरिया में से देह व्यापार का धंधा ही खत्म किया जाए। धन्यवाद। तुसी इधर की करना रहे हो? हम बाजार जा रहे हैं अच्छी मार्केट। अच्छा तो देख के भजे क्यों पहले? कब? थोड़ी देर पहले। मैं तो अभी आई हूँ। अच्छा थोड़ी देर पहले भजे नहीं? नहीं अभी तो ऑटो से उतरे आपके सामने। अच्छा ऑटो तो उतरे पहले भजे नहीं सारे ग्रुप नाल? नहीं मैं नहीं आई हूँ उधर मैं जा रही हूँ इसी मार्केट। अच्छा इधर की काम है तुम्हें? मेरे को काम है। क्या? मेरा इधर काम है घन उधर। क्या काम करते हो? ऐसी मार्केट में। हाँ क्या काम करते हो? सामान लेने आई हूँ। अच्छा हाँ जी। सामान लेने आए हो? रोज जाते हो? नहीं। अच्छा रोज नहीं आते। ए एरिया जरा तुसी देख सकते हो मिनरवा मार्केट के सामने सिटी हार्ट प्लाजा तुसी देख सकते हो बहुत बड़ा नामचीन होटल है। इहदे नाल गली जांदी है कि जो कि एक बदनाम गली के नाम से मशहूर है। इस दे विच सरेआम देह व्यापार का काम चलिया जाता है। हालांकि इत्थे दे जिहड़े आस पास के लोग ने होटल मालिक ने उन्हां दी सब दी मिली भुगत है जिसके कारण इन्हां नूं कोई भी हाथ नहीं पा सकता। सत श्री अकाल भाई जी। सत श्री अकाल जी। की हाल चाल? ठीक है जी बिल्कुल। मैनूं इह दसो कि इत्थे जिहड़ा पिछली गली दे विच सरेआम देह व्यापार चल रही है इह कदों तों चल रही है और तुसीं जिवें इत्थे नेड़े ही दुकान है तुहाडी ते तुसीं देखदे हो सरेआम? बिल्कुल देखते हैं जी और कई बार कंप्लेंट भी कर चुके हैं लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। इस गली से निकलना फैमिली वाले का मुश्किल हो जाता है। नहीं तो ये रोज़ का काम है? डेली का रोज़ का काम है जी। सुबह 9 बजे से लेकर रात 8:30 बजे तक ये यहीं रहते हैं। अच्छा हाँ जी। आन जान वाली चिड़िया एक कई बार कहते जिम्मे होटल ने कई स्टेशन तो लोग आते हैं रात तो स्टे करने लिए तो लगता नहीं कि आम जिहड़ियां लेडीज़ ने घरेलू औरतों भी इतने खास करके अगर मार्केट लगती नाल अगर कोई आंदा है इधरों लंघता है लोग उन्होंने भी गंदी नज़र ना देखते हैं? बिल्कुल देखते हैं जी क्योंकि ये इतना बुरा हाल है मतलब बिल्कुल इज्जतदार आदमी का जीना हराम हो रहा है। इतने मार्केट वाले ने कभी मिलकर रोकने की कोशिश नहीं की? नहीं जी कोई रोकने की कोशिश नहीं करता है। अच्छा। सब अपनी जगह मस्त है। सबनों चलन दो भी ये वाला काम में भी? हाँ चलन दो। इसका मतलब यही हो गया जी अगर कोई कंप्लेंट नहीं करता है कोई साथ नहीं देता है तो और क्या समझा बताओ। तुहानू किस तरह की दिक्कत का सामना करना पड़ता कोलो लंघन वेले? बिल्कुल जी करना पड़ता है। मेरे बच्चे आते हैं मैं दूसरी गली से लेकर आता हूँ इस साइड से जाता भी नहीं। बिल्कुल। तुम्हारे बच्चे बेटा बेटी है? बेटा भी है मेरे साथ ही काम करता है और बेटियां भी हैं वो कई बार शॉपिंग के लिए आते हैं। हाँ जी। बेटियां एक वर्ड इदा दा जिदे नाल कहंदे ना बाप दा सीना छल्ली हो जांदा अगर बेटी वाल कोई इदा देखे तो। बिल्कुल हो जाता जी लेकिन हमें इस साइड में लंघ देनी है। ਤੁਸੀਂ ਆਦੀ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਮਤਲਬ ਇਥੋਂ ਇਥੋਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਦੇਹ ਵਪਾਰ ਦਾ ਕੰਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਆਦੀ ਹੋ ਗਏ ਦੇਖ ਕਰ ਕੀ ਕਰੇ ਜੀ ਬਤਾਓ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ ਹੈ ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੀ ਹੈ ਕਈ ਵਾਰ ਪੁਲਿਸ ਕਾਰਵਾਈ ਵੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਪੁਲਿਸ ਇੱਕ ਵਾਰ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਫਿਰ ਹੀ ਆਊਟ ਕਰਾ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਆਪਣੀ ਬੱਚੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਬਚਾ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਪੈਂਦਾ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਹੈ ਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਰੱਖਣਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਦੇਹ ਵਪਾਰ ਇੱਕ ਅਜਿਹਾ ਮੱਕੜ ਜਾਲ ਵਰਗਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਇਨਸਾਨ ਧਸ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਧਸਦਾ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ
ਉਹਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸਬੂਤ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਿਖਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਲੇਡੀਜ਼ ਨੇ ਇੱਥੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਰਾਮ ਜਾਣੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਜੇ ਕਰਨਾ ਵੀ ਪੈ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਸਰੇਆਮ ਇੱਥੇ ਖੜਨ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਸੀ? ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਇੱਥੇ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਗਰ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਵੀ ਪੈ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਚੋਰੀ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੋੜ ਪਈ ਹੈ ਸਰੇਆਮ ਇੱਥੇ ਖੜ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਬੋਲੀਆਂ ਲਗਾਉਣ ਦੀ? ਆਸ ਪਾਸ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਏਰੀਏ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਚੱਲਦਾ ਇੱਥੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਲੇਡੀਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੜਕੋਂ ਇੱਕ ਫੀਮੇਲਸ ਲੇਡੀਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਝਿਜਕਦੀਆਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਆਸ ਪਾਸ ਦੇ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਲਤ ਨਜ਼ਰ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਏਰੀਆ ਹੀ ਬਦਨਾਮ ਹੈ ਇੱਥੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਆਸ ਪਾਸ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੋਟਲ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲੀ ਭੁਗਤ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਜਾਣਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਕੈਮਰੇ ਦੀ ਕਵਰੇਜ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਆ ਜਾਣਗੇ ਨਵੇਂ ਅਪਡੇਟ ਨਾਲ। ਫਿਰ ਮਿਲਾਂਗੀ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਬਣੇ ਰਹੋ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਨਵਜੋਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਸਿਟੀ ਹੋਮ ਨਿਊਜ਼, ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਕਮੈਂਟ ਸੈਕਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਰਾਏ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਣਾ।